बात सुन लो, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, ब्रेकअप करना है मेरे को तुम्हारे साथ। कौन हो सकता है? खुला गेट आजा। शर्म नहीं है क्या एक पहले ये बता, बकचोदी क्यों करती जब तेरे को पता है गेट खुला है, क्यों बकचोदी करती बजाने का? तो यार खोलने आ सकते हो ना, गर्लफ्रेंड हूँ मैं तुम्हारी। हाँ बोल। इज्जत कर लिया करो थोड़ी। इज्जत तो कर ले, तू मिलने के लिए बुला रही थी, बोल क्या हुआ? मैं ऐसे बुला रही थी। और ये क्या पी रहे हो यार, सिगरेट विगरेट छोड़ो यार, इसको छोड़ना। ये टूटी तो ये पी लूंगा, पूरी डब्बी है हाथ में। अभी तक मैं नहीं पीने दूंगी। नहीं भाई, अभी तक सुधरे नहीं है। पहले लंडे जितना मैं सुधरा हूँ ना, पहले इतना तू नहीं सुधर सकता कभी। सही बताती है तुम्हारे बारे में। पहले भी क्या बताता इसने? अभी भी है। क्या बताया बहुत इसने? कुछ बताया है तुम्हारे बारे में, ठीक है ना? क्या बताया तुम इसने? कहाँ मिले हो लड़कियों के साथ, ठीक है? सही बात है भाई, इसीलिए सुधरे नहीं। यार ये नहीं, ये बंदा नहीं सुधरेगा। क्या है, तुम तमीज से बात कर लिया करो उनसे, ठीक है ना? मेरी बात सुन, मुझे जैसे ब्रेकअप करना है। हाँ मिल गई होगी ना दूसरी हवस वाली लड़कियां। और क्या मिल गई हैं? जो अब तू फालतू में मेरे को ब्लेम करती है ना, मैं ब्लेम करती है ना, तुम तक कभी ब्लेम करती ही नहीं हो मेरे को। भैया एक बात बताइए ना, वो श्वेता क्या है? लो वही जिससे मिलवाई थी उस दिन। किससे मिलवाया था मैंने? यार अन्नी थोड़ी शर्म कर लिया क्या करो, बात करते शर्म कर लिया करो थोड़ी सी। आप और कौन सी शर्म? आप और श्वेता ना। माँ की जय। ये हटा यार इसको, हट। अरे क्या चल रहा है बहन चो तुम दोनों का? पहले मेरे को ये बताओ तुम्हारी वो गर्लफ्रेंड कहाँ गई? कौन सी गर्लफ्रेंड मेरी बताना? जो आर से नाम स्टार्ट है। आर से नाम स्टार्ट है मेरी? अरे भाई रिंकी जी बता दीजिए जो बात है भाई, रिंकी की माँ की डरना चीख क्या को भाई, मैं जो रिंकी बात है यार। सही बता दीजिए यार, मुंह पे दिक्कत क्या है? यार देखो अन्नी यार बकचोदी ना बहुत मत करो दिनों तुम, से बहन सुन चो रही हूँ यार। तुम्हारी ना गांठ जोड़ी बात है। भोसड़ी के तुम दोस्तों की बहन चो दुश्मनों पहले बताओ मेरे आपको को। हम पहले ही बोले थे कि भाई आप लड़की के अंदर रह रहे हैं, अभी फट रहा है अभी आपको लो हमसे। लो पहले बोले थे तुम्हारा उसके अंदर फ्रेंड ही मत तुम्हारे रहिए। बारे में ऐसे कह रहा है। अबे बकचोदी और ना ये तो कर भाई। तुम्हारे साथ साथ ही रहता है। भाई हवस की क्या? पुजारी, आप तो निकले हवस की पुजारी। आपको हम कितना बार बोले तेरी मार ली क्या मैंने? अरे आपको तो पहले बोले थे सुधर जा। बेटी भाई तेरी ना टांगे उठा के दोनों ले लूंगा, ठीक है? इतना कर ले रहे हवस का पुजारी हवस निकालूंगा तेरे पे। मैं ही तुम्हारे अंदर डाल दूंगी। ऐसे कैसे डाल देगी? क्या है ऐसे टांग यार? क्या बकचोदी कर रहे हो तुम दोनों? क्या बहन चो चल चल तू जा, मेरे से बात कर रहा है। पहले मेरा सुनिए, तुम्हारे टांग एक बार फिर मिलवाइए यार। क्या? यार एक बात बताओ यार, आपको ये देखिए। सब छोड़ो, ये बताओ तुम कल परसों स्पा में क्या करने गए थे? मैं स्पा में कब गया? यार तुम गए यार, मैंने देखा है, तुम्हारी लोकेशन देखी है। किस बे पागल वागल इस चूतिए की बातों पे जा रही है क्या? तुम स्पा गए थे? पागल हो गई हो क्या तुम? नहीं गए थे? कब गया मैं स्पा? ना मेरी मरने की कसम। तेरी कसम नहीं गया मैं स्पा। अरे भाई लो अरे झूठी कसम ही ना, ये मुझे मारना भी चाहते हैं। रुकिए तो भाई, खाली जैसे वो लड़की कसम खाए थे एक बार, कुछ नहीं हुआ था, आज भी खाली टीचर जाएगा साला। भाई यार क्या बकचोदी कर रहे हो यार? सुनो भाई बकचोदी मत करो, ठीक है तुम? भाई देखिए तुम्हें पता भी वो कैसी है बहन चो, लड़ने पे आ जाएगी 2 मिनट से यार। भाई एक बात बताओ। बोलो। ओ भाई यहाँ पर तो फूल भी गिरे हुए हैं, मतलब इनने रात में भी सुहागरात मनाई है किसी के साथ? अरे ये रोज डे का आई हुई थी। सुनिए ना, आपको पहले बताया क्या था ना। रोज से में कौन आई थी? आपको पहले बताया था ना, जब तक लड़की कुमारी है ना हमारी है ना तुम्हारी है, माल सरकारी है। तो भाई क्या झूठ मूठ का यार। अरे मारी है कुमारी है माल सरकारी है, माँ की टन टनाटन बहन चो क्या चल रहा है तुम दोनों का? ये बताओ पहले मुझे। तुम ये बताओ यार, तुम यार क्यों उसको भड़का रहे? तुम्हें पता बहन चो? आपको तो पहले बोले तो आपका फटता है लड़की, इसलिए। अरे फटता नहीं बहन चो, गांड फाड़ देती है वो चिल्ला चिल्ला के मेरी। और इतना ही तो इतना नहीं यार, ये सब छोड़ो यार तुम लोग, मैं सच बता रही हूँ। क्या बता रही हूँ बोल? ये ना तुम ना किसी और लड़की के साथ दिखे मेरे को, अभी तो देखा नहीं है। ये गैस देख रहे हैं, सिलेंडर में बिठा के तुम्हें उड़ा दूंगी। ठीक है? उड़ा दूंगी आ जाऊंगा तेरे को मैं कच्चा, ठीक है? फालतू में मत लड़ा कर। यार रियलिटी बात है, पता आपका एक मैंने बात है, फोटो भी देखी है। आपका एक बात है, क्या? कितनों लड़की बदली लेकिन किस करने का स्टाइल वही है आपका। सही लगा भाई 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 सच्चाई बताने उनका फटता क्या है यार? जो सच्चाई है सच्चाई। अब यार सुन भाई बकचोदी मत करो, माँ कसम ये सीरियस डाल हो दो जाऊंगा उनके यार मैं। पीछे। मैं सीरियस हो जाऊंगा भाई, मजाक के बिना यार। बकचोदी मत मजाक के करो बिना यार। नहीं भाई, जो बात है बताने में क्या अरे जाता है यार अरे आपको। डालो बताने ना, की तुम बात नहीं यार, पीछे बकचोदी डालो कर रहे हो ना तुम हर टाइम। अरे पीछे अरे डालो मिसेस ना लाभ। इनके।
पीछे इतना डालो। लड़की के पैर के नीचे रही अरे यार पीछे डालो ना, डालने के लायक ही नहीं रहेंगे। ये छोड़ दीजिए। कभी बहन से तुम्हारी बकचोदी चलती है भोसड़ी का, कभी बहन से क्या कहते हैं उसको, फेक मैरिज प्रैंक करते हो। अब आज कौन सा प्रैंक, कौन सा कैमरा वैमरा लेके आए हो कोई बहन से? कैमरा हम तो कोई कैमरा क्या लेके नहीं आए बकचोदी हैं। क्यों कर रहे हो मैं तुम? तो सारा फोन ही नहीं लेके आई। आज रियल था, वही बता दी। भाई क्या देखो, देखिए साफ सीधी बात है, मेरी बात सुन लो। अरे मुझे रुको, तुम्हारे रुको। साथ नहीं रहना, ब्रेकअप करना है मेरे जा। को तुम्हारे साथ। खत्म, मैं खुद चाहता हूँ, जाओ सरदर्दी खत्म। पहले बहन चोद। देखिए सरदर्दी खल्लास। यार, दूसरी हवस वाली लड़कियां मिलके तुम्हें जो बोलेगी बेबी करो ना, ऐसे ऐसे करती होगी, वही लड़कियां पसंद है ना तेरे को? क्या मुंह में पाद दूंगा तेरे। छी यार, कितना करना है यार, ऐसे नहीं, ऐसी हरकतें मत करा कर यार। क्या गंदी Seriously हरकत, यार। क्या गंदी हरकत। बहन से फिर बकचोदी कर रहे हो तुम, गैस निकल रही है बन के। माँ की जय, मैं सिगरेट तोड़ दूंगी तुम्हारी। छेद बंद करोगी क्या पीछे का? यार इनके डालना ही पड़ेगा पीछे, तू रुक जा। ले डाल, ले डाल, जलेगी खुद ब खुद। रुक जा, मैं डाल रही हूँ। छी यार, मत कर यार, मैं डाल रही हूँ। तुम ही देखो, मुझसे बात मत करना, ब्रेकअप कर रही हूँ। ठीक है जाओ भाई, अरे हो गया ब्रेकअप। मैं यही चाहता था, बहन के बकचोदी कर रहा था, मैं सामने कैमरा लगा रखा था मुझे मैंने। खुद पता था, इसलिए तो हमने तुम्हारे साथ ऐसी तैसी ली तुम्हारी। काय की तो मतलब आज मेरे पे हो गया नहीं, मतलब। नहीं, सुनिए ना, जिस समय आप बोले थे ना कैमरा, विपुल उससे पहले कॉल कर दिया था। क्या विपुल के मुंह में भी पाद। ऊपर किसी ने खुद क्या पाद तुमने तो ट्राई अच्छा किया क्या लगेगा। पाइप वाइप लगा के? काय कि आप ट्राई कीजिए, पादना आपको कभी आएगा। आगे लगा के झाड़ते तो नहीं हो मुंह में? अपने मुंह के ऊपर धर लीजिए ना, नहीं, मैं तो नहीं झाड़ता आज तक। संतुष्ट यार ये गंदी शंदी हरकतें मत करा करो मेरे साथ। मुंह में गया था वैसे। यार पागल हो ये गया। तो ऐसे करके मुंह लगा के सूंघती, जैसे इसको भी सूंघती है। अबे यार हट। भाई इसके मुंह में पाद दिया मैंने आज। तो आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक करो, शेयर अरे करो, मुझे कमेंट नहीं करके जरूर रहना बताना। तुम्हारे साथ। चैनल सब्सक्राइब, जाओ ना फिर पाद दूंगा बकचोदी करी तो। चल निकल यहाँ से। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, लव यू, बाय बाय, टाटा। मुंह में पाद दूंगा तेरे। छी यार, कितना करना है यार, ऐसे नहीं, ऐसी हरकतें मत करा कर यार। क्या गंदी Seriously हरकत, यार। क्या गंदी हरकत। बहन से फिर बकचोदी कर रहे हो तुम, गैस निकल रही है बन के। माँ की जय, मैं सिगरेट तोड़ दूंगी तुम्हारी। छेद बंद करोगी क्या पीछे का? यार इनके डालना ही पड़ेगा पीछे, तू रुक जा। ले डाल, ले डाल, जलेगी खुद ब खुद। रुक जा, मैं डाल रही हूँ। छी यार, मत कर यार, मैं डाल रही हूँ। तुम ही देखो, मुझसे बात मत करना, ब्रेकअप कर रही हूँ। ठीक है जाओ भाई, अरे हो गया ब्रेकअप। मैं यही चाहता था, बहन के बकचोदी कर रहा था, मैं सामने कैमरा लगा रखा था मुझे मैंने। खुद पता था, इसलिए तो हमने तुम्हारे साथ ऐसी तैसी ली तुम्हारी। काय की तो मतलब आज मेरे पे हो गया नहीं, मतलब। नहीं, सुनिए ना, जिस समय आप बोले थे ना कैमरा, विपुल उससे पहले कॉल कर दिया था। क्या विपुल के मुंह में भी पाद, मुंह में पाद दूंगा तेरे। छी यार, कितना करना है यार, ऐसे नहीं, ऐसी हरकतें मत करा कर यार। क्या गंदी Seriously हरकत, यार। क्या गंदी हरकत। बहन से फिर बकचोदी कर रहे हो तुम, गैस निकल रही है बन के। माँ की जय, मैं सिगरेट तोड़ दूंगी तुम्हारी। छेद बंद करोगी क्या पीछे का? यार इनके डालना ही पड़ेगा पीछे, तू रुक जा। ले डाल, ले डाल, जलेगी खुद ब खुद। रुक जा, मैं डाल रही हूँ। छी यार, मत कर यार, मैं डाल रही हूँ। तुम ही देखो, मुझसे बात मत करना, ब्रेकअप कर रही हूँ। ठीक है जाओ भाई, अरे हो गया ब्रेकअप। मैं यही चाहता था, बहन के बकचोदी कर रहा था, मैं सामने कैमरा लगा रखा था मुझे मैंने। खुद पता था, इसलिए तो हमने तुम्हारे साथ ऐसी तैसी ली तुम्हारी। काय की तो मतलब आज मेरे पे हो गया नहीं, मतलब। नहीं, सुनिए ना, जिस समय आप बोले थे ना कैमरा, विपुल उससे पहले कॉल कर दिया था। क्या विपुल के मुंह में भी पाद।